हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे पक्षियों का हिंदी नेम। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है पीकॉक। इसे हिंदी में मयूर कहते हैं। पीकॉक यानी मयूर। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है पैरोट। इसे हिंदी में तोता कहते हैं। पैरोट यानी तोता। ये देखो बच्चों, ये है स्पैरो। इसे हम हिंदी में घोड़ा कहते हैं। ये देखो बच्चों, ये है क्रो। इसे हिंदी में कौवा कहते हैं। क्रो यानी कौवा। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है मैना। इसे हिंदी में मैना कहते हैं। मैना यानी मैना। देखो प्यारे बच्चों, ये है किंगफिशर। इसे हिंदी में किंगफिशर तथा मछरंगा कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है उड्सपीकर। इसे हिंदी में कटकड़िया कहते हैं। ये गाछ को ठोकरती है। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है क्रेन। इसे हिंदी में सारस कहते हैं। क्रेन यानी सारस। ये देखो बच्चों, ये है ईगल। इसे हिंदी में चील कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है आउल। इसे हिंदी में आउल कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है होप। इसे हिंदी में हुदहुद कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है हॉक। हॉक हिंदी में बाज पाखी कहते हैं।